देखो गाइस, इस बढ़ती हुई पीसी मार्केट के अंदर 2021 के अंदर अगर आप एक पीसी बिल्ड कर रहे हो तो ये अपने आप में ही काफ़ी एक्सपेंसिव चीज़ हो जाता है। और जब यहाँ पे बात आता है 15,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड, तो भाई यहाँ पे दिमाग खराब हो जाता है। मतलब कौन कौन सा कंपोनेंट यहाँ पे यूज़ करने वाला है, काम भी करेगी या फिर नहीं। अब आप यहाँ पे सोच रहे हो मैं आपको यहाँ पे यूज़ कंपोनेंट्स के बारे में बताऊंगा, मतलब सेकेंड हैंड कंपोनेंट्स, तो आप यहाँ पे 100% गलत हो। यहाँ पे मैं बाकी वीडियोज़ की तरह नहीं बताऊंगा, आपको मैं बाकायदा अमेजोन का लिंक प्रोवाइड करूंगा जो 100% यहाँ पे जेन्युइन एंड न्यू कंपोनेंट्स होने वाला है। और इससे भी बढ़िया बात मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे मैं आपको एक डेडिकेटेड एक जीपीयू भी ऐड करने वाला हूँ इस बिल्ड के अंदर। और इसी कारण यहाँ पे टाइटल पे गेमिंग पीसी बिल्ड अंडर 15,000 देखने को मिल रहा है। आप अगर सोच रहे हो कि एक लैपटॉप ले लेता हूँ 20,000 25,000 का, तो भाई इससे बढ़िया आप इस बिल्ड को बना लो, आपका पैसा भी बच जाएगा। और यहाँ पे आप GTA 5 जैसे गेम्स को 40 to 50 FPS पे खेल पाओगे लो सेटिंग के अंदर, समझ रहे हो। 15,000 का बिल्ड पे आप GTA 5 को खेल पाओगे। तो वीडियो यहाँ पे काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो डेफिनेटली लाइक करना, शेयर करना। और अगर आप चैनल पे नए हो, इसी तरीके का गेमिंग और पीसी रिलेटेड कंटेंट देखने में आपको मजा आता है, तो चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तिमिर, आप देख रहे हो लूपहोल टेक, यानी टेक की अंदर की बात। गाइस, यहाँ पे मैं कंपोनेंट्स के ज्यादा स्पेसिफिकेशन के अंदर नहीं घुसूंगा, वो आप गूगल करके देख सकते हो। फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन सा कंपोनेंट आपको यूज करना है इस 15,000 का गेमिंग पीसी बिल्ड को बनाने के लिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर में आपको यहाँ पे इंटेल 2400 का इस्तेमाल करना है। ये एक सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर, इसके अंदर आपको 4 कोर 4 थ्रेड देखने को मिल जाता है। क्लॉक स्पीड इसका 3.10 गीगाहर्ट्ज और टर्बो अप टू 3.4 गीगाहर्ट्ज तक जाता है। DDR3 का 1333 मेगाहर्ट्ज रैम को ये सपोर्ट कर लेता है। मेमोरी चैनल यहाँ पे 2 मतलब डुअल चैनल रैम ये सपोर्ट कर लेगा। आप इसके अंदर 32 GB तक रैम को लगा सकते हो। 6 MB का कैश मेमोरी देखने को मिल जाता है इस प्रोसेसर के अंदर। बात करें इसका प्राइस का, तो ये प्रोसेसर आपको 3,550 रुपए का देखने को मिलेगा अमेजोन के अंदर। और सभी कंपोनेंट्स का बेस्ट बाय लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ध्यान रहे डिस्क्रिप्शन से ही परचेस करना है, क्योंकि यहाँ पे जो बेस्ट बाय लिंक है ना, वो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। क्योंकि सेम प्रोसेसर का आपको वेरियस टाइप ऑफ प्राइसिंग देखने को मिल जाएगा अमेजोन के ऊपर। तो जो बेस्ट प्राइस यहाँ पे है वो मैं आपको दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, जाके आप उसको चेकआउट करके वहां से बाय कर लेना। अभी इंटेल का जो ओल्ड प्रोसेसर है इसके साथ आपको फैन फ्री नहीं मिलता। अभी के टाइम पे तो मिल जाता है, लेकिन पहला का जो प्रोसेसर इसके साथ फैन फ्री नहीं मिलता, कूलिंग फैन। तो आपको यहाँ पे अलग से एक CPU फैन लेना है, इंटेल का ओरिजिनल हीटसिंक फैन। ये हीटसिंक फैन आपको कॉस्ट करेगा अराउंड 335 ऑन अमेजोन। तो आप वहां से इसको बाय कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात कर लेते हैं इस बिल्ड का मदरबोर्ड के बारे में। तो यहाँ पे आपको Zebronics का 861 का मदरबोर्ड लेना है। ये एक LGA 1155 सॉकेट बेस्ड मदरबोर्ड है, जिसपे आपका प्रोसेसर आराम से यहाँ पे लग जाएगा। इस मदरबोर्ड के अंदर आपको DDR3 का रैम सपोर्ट मिलता है। अप टू 16 GB तक आप इसके अंदर रैम लगा सकते हो। 2 रैम स्लॉट आपको यहाँ पे मिल जाता है। PCI Express 16X का एक स्लॉट आपको मिल जाता है, जिसपे आप ग्राफिक्स कार्ड माउंट कर सकते हो। इस मदरबोर्ड पे आप अप टू 1600 मेगाहर्ट्ज रैम तक लगा सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे 1333 मेगाहर्ट्ज का रैम को ही लगाना है। इंटेल के एक बेसिक मदरबोर्ड है जो मोर देन सफिशिएंट रहेगा इस बिल्ड के लिए। अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये मदरबोर्ड आपको 3,619 रुपीज का देखने को मिल जाएगा अमेजोन के ऊपर। वहां से आप आराम से इसको बाय कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे रैम के बारे में बात कर रहे थे। यहाँ पे आपको 4 GB का एक रैम यूज करना है। हाइनिक्स की तरफ से 4 GB का DDR3 का रैम में यहाँ पे यूज करने वाला हूँ। 3013 मेगाहर्ट्ज का ये रैम क्लॉक्ड है, तो ये आराम से मदरबोर्ड एंड CPU को सपोर्ट कर जाएगा। फिलहाल इस बिल्ड के लिए आपको 4 GB का रैम यूज करना है। बाद में आप और एक 4 GB का यूज कर सकते हो, क्योंकि आपका मदरबोर्ड पे एक और स्लॉट आपको मिल जाएगा। तो आपका टोटल रैम यहाँ पे 8 GB हो जाएगा। अगर इस रैम का प्राइस के बारे में बात करें तो ये रैम आपको 1,175 रुपए देखने को मिल जाएगा अमेजोन के ऊपर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फटाफट से बात कर लेते हैं इसके स्टोरेज के बारे में। तो यहाँ पे आपको 2.5 GB 500 GB का एक HDD यूज करना है। इसके अंदर आपको 2 ईयर का वारंटी मिल जाता है, और ये एक SATA इंटरफेस HDD है। फिलहाल आप 500 GB से आपका काम चला लो, बाद में आप 1-2 हजार रुपए एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करके इसके अंदर एक SSD लगा देते हो, तो आपका जो परफॉर्मेंस है और भी बूस्ट होकर बाहर निकल के आएगा। फिलहाल 500 GB यहाँ पे मोर देन इनफ है इस बिल्ड के लिए। बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो ये आपको अमेजोन के ऊपर आराम से 1500 के अंदर देखने को मिल जाएगा। लिंक भी आपको वैसे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। हाँ, तो अभी बात कर लेते हैं इस बिल्ड का मेन कंपोनेंट जो है इसका ग्राफिक्स कार्ड। मतलब 15,000 के अंदर आपको ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको ग्राफिक्स कार्ड यूज करना है Asus का G4 GT 710 का ग्राफिक्स कार्ड। ये एक 2 GB का GDDR5 का ग्राफिक्स कार्ड है। इसके अंदर आपको कोई भी पावर प्लग नहीं करना है, सिंपली प्लग एंड प्ले है। इसके अंदर आपको सभी पोर्ट्स देखने को मिल जाएगा, VGA पोर्ट, HDMI पोर्ट, DVI पोर्ट, सभी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप मॉनिटर के साथ आराम से इसको कनेक्ट कर सकते हो। ये ग्राफिक्स कार्ड तो वैसे बहुत पुराना है ग्राफिक्स कार्ड, लेकिन
आपको 15,000 के बजट के अंदर एक ग्राफिक्स कार्ड मिल रहा है जो आपको नॉर्मल गेमिंग लाइक GTA 5 जैसा गेमिंग आप लो सेटिंग के अंदर 40 to 50 FPS अचीव कर सकते हो इस ग्राफिक्स कार्ड के साथ। तो ये ग्राफिक्स कार्ड आप यूज कर लो इस बिल्ड के अंदर, जो मोर देन सफिशिएंट रहेगा, वैल्यू फॉर मनी भी रहेगा। अब बात करें इस ग्राफिक्स कार्ड का प्राइस के बारे में, तो ये आपको अमेजोन के ऊपर 3,500 रुपए का आराम से देखने को मिल जाएगा। तो इसको आप वहां से आराम से बाय कर सकते हो। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे आ जाता है इसका पावर सप्लाई। पावर सप्लाई के अंदर आपको यहाँ पे जेब्रॉनिक्स की तरफ से एक पावर सप्लाई यूज करना है। स्क्रीन के ऊपर आपको इसका मॉडल नंबर दिख रहा है। ये एक 450 का बेसिक पावर सप्लाई है। इसके अंदर आपको 3 ईयर का मैन्युफैक्चरिंग वारंटी भी देखने को मिल जाता है, जो काफी बेहतरीन है। अगर बात करें इसकी प्राइसिंग की, तो ये आपको अमेजोन के ऊपर 750 रुपए का देखने को मिल जाएगा। आप इसको आराम से बाय कर सकते हो। और अगर आप सोच रहे हो कि ये पावर सप्लाई इतना अच्छा नहीं है, इससे थोड़ा बढ़िया पावर सप्लाई आपको यूज करना है, तो आपको थोड़ा पैसा और इन्वेस्ट करके 2000 का एक और भी पावर सप्लाई ले सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसका लास्ट कंपोनेंट जो है इसका कैबिनेट। अभी आपका घर पे अगर एक एक्स्ट्रा कैबिनेट गिरा है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो, एक नया लेने का कोई जरूरत नहीं है। लेकिन आपको अगर नया लेना है तो आप एकदम सस्ता एक कैबिनेट ले सकते हो। फिलहाल मैं आपको एक कैबिनेट यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ। फॉन्टेक एक काफी रेपुटेटेड ब्रांड है, तो आप इसका कैबिनेट का इस्तेमाल कर सकते हो। एक साइड में आपको वेंटिलेटर देखने को मिल जाता है। ये एक बेसिक सा कैबिनेट है, ज्यादा अच्छा यहाँ पे लुक एंड फील नहीं देगा आपको, लेकिन हाँ फॉन्टेक का कैबिनेट काफी बेहतरीन होता है। इसका मटेरियल काफी अच्छा होता है। ये कैबिनेट आपको अमेजोन के ऊपर 1250 के अंदर देखने को मिल जाएगा, तो आप इसको आराम से परचेस कर सकते हो। लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस फाइनली 15,000 का जो गेमिंग पीसी बिल्ड था ये कंप्लीट हो चुका है। आप प्राइसिंग को आपका कैलकुलेटर में डाल के उसको चेक कर सकते हो। 15,700 के आसपास जाता है, तो इतना ज्यादा कुछ प्राइस इंक्रीज नहीं हुआ, सिर्फ 700 रुपए के आसपास प्राइस इंक्रीज हुआ, तो ये एकदम ठीक ठाक है। सो गाइस मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा। आपका अगर कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई 100% दूंगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। मिलेंगे आपके साथ एक नया और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। दिस इज टिमी साइनिंग ऑफ फॉर नाउ एंड आई होप टू सी माय नेक्स्ट वीडियो। टिल देन कीप स्माइलिंग एंड ऑलवेज बी हैप्पी।